नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे टेक्निकल चैनल टेक युवा में। आज मैं आपके लिए डेल का एक लैपटॉप है, डेल वोस्ट्रो सीरीज़ का ये एक लैपटॉप है। इसकी असेंबलिंग का वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। एक्चुअल में इसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई है लैपटॉप में, इसकी बॉडी वगैरह डैमेज हो गई है, तो इसको चेक करेंगे कि क्या है इसमें। तो इसकी डिसअसेंबलिंग के लिए हमें जो है पहले इसकी बैटरी जो है अनप्लग करनी पड़ेगी। और जब हम बैटरी अनप्लग करते हैं तो ये इसकी बैटरी है, तो इसे यहाँ पे रख देते हैं। और ये जो है इसका पोर्शन है, इसमें जो है आपका बेस का जो पैनल है ये आप ओपन करेंगे तो इसमें आपको हार्ड ड्राइव और इसका जो हार्ड डिस्क है और रैम है, वाईफाई कार्ड है, हार्ड डिस्क, वाईफाई कार्ड, रैम, ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसको भी हम साइड में कर देते हैं। इसके अलावा इसमें जो है कुछ स्क्रू रहेंगे दोस्तों, जो कि आपको ओपन करने पड़ेंगे, क्योंकि ये जो लैपटॉप है पूरा का पूरा जो है डैमेज हो गया है ट्रांसपोर्टेशन में। ऑन तो हो रहा है बट ये है कि इसकी बॉडी प्रॉपरली हो गई है डेड, जिसकी वजह से जो है ना तो ये प्रॉपर ओपन हो पा रहा है ना क्लोज हो पा रहा है। तो अभी जो है मैंने इसके जो है स्क्रू जो है सारे के सारे ओपन कर लिए हैं। वीडियो के साथ बने रहे दोस्तों। तो ये मैंने इसका जो है पूरा स्क्रू वगैरह ओपन कर लिए हैं। तो सबसे पहले जो है हम इसका रैम निकाल देते हैं। उसके बाद जो है ये इसका वाईफाई कार्ड है। वाईफाई कार्ड निकालने के लिए हमें इसके जो सॉकेट्स हैं ये प्लग आउट करने पड़ेंगे। इसके बाद जो है हम इसको ओपन करेंगे वाईफाई कार्ड को। इसमें एक स्क्रू रहता है, स्क्रू आप निकाल देंगे, वाईफाई कार्ड अलग हो जाएगा। इसके अलावा जो है इसमें हार्ड डिस्क के लिए यहाँ पे जो है स्क्रू रहता है, वो आप जैसे ही आप निकालेंगे उसके बाद जो है हार्ड डिस्क आपका स्लाइड करके इस तरफ जो है निकल जाएगा। तो ये इसका हार्ड ड्राइव है, ये हम निकाल देते हैं। अभी जो है इसको ओपन करने के लिए हमें इसको जो है ओपन करने के लिए इसका जो है स्क्रू जो है तो ये इसके स्क्रूज जो हैं ऑटोमेटिकली निकल गए हैं सारे के सारे, नीचे देख सकते हैं। तो ये स्क्रू मैंने इसके निकाल दिए हैं। अब इसको ओपन करने के लिए देखिए इसका पैनल और ये जो है सारा का सारा ब्रेक हो गया, देखोगे सारा का सारा टूट चुका है। तो इसकी बॉडी हमें बदलनी पड़ेगी। तो अभी जो है इसको ओपन करने के लिए आपको इसका कीबोर्ड ओपन करना पड़ेगा। तो कीबोर्ड ओपन करने के लिए जो है यहाँ से जो है इसके लॉक्स होते हैं, तो जैसे आप हल्का सा दबाएंगे तो ये थोड़ा सा जो है ऊपर उठ जाता है। उसके बाद आप आगे से आगे इसको अनलॉक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ से आप जो है अब धीरे धीरे जो है आप इसको दबाएंगे तो यहाँ से आपका ये कीबोर्ड निकल जाएगा। इसका कीबोर्ड है दोस्तों। ये जो है इसमें कुछ स्क्रू रहते हैं, वोस्ट्रो 3000 सीरीज का ये लैपटॉप है, डेल का ब्रांड है। तो ये इसके जो है ऊपर के स्क्रूज हैं जो मैंने खोल दिए हैं। और इसके अलावा जो है ये रहा इसका
स्क्रूज, ये 2.5 इंच जो है स्क्रू का साइज रहता है। अब आप इसको ओपन करने के लिए आपको क्या है, इसका पहले तो यहाँ से आप डीवीडी राइटर निकाल दीजिए, ये इसका डीवीडी राइटर है। अब इसको ओपन करने के लिए आपको जो है यहाँ पे हल्का सा कॉर्नर से आप जो है इसको यूज़ कर सकते हो, या फिर आप ऐसे सेंटर से भी इसको ले सकते हो। हल्का सा आप इसमें कोई भी चीज़ नुकीली चीज़ फंसा के इसको ओपन करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। थोड़ा धीरे धीरे करिएगा क्योंकि इसमें जो है लॉक्स रहते हैं तो कोई डैमेज ना हो, तो इसके लिए जो है थोड़ा सा आपको अवेयर रहना पड़ेगा। देखिए लॉक्स मैंने इसमें ओपन कर दिए हैं, तो तकरीबन आप देखोगे इसकी बॉडी पूरी डैमेज हो गई है, क्योंकि इसका जो नीचे का पूरा बेस था वो खत्म हो गया था। देखिए ये पूरा के पूरे नीचे जो है ना आप देखोगे ऊपर का तो इसका ठीक है, लेकिन यहाँ से नीचे से जो इसके पकड़ने वाले जो स्क्रूज हैं, जो आपको माउंटिंग होती है जहाँ पे, ये देखिए ये पूरा का पूरा जो है उखड़ चुका है, जो पकड़ ही खत्म हो गई है। देखिए पूरा का पूरा जो है खत्म हो गया है इसका बेस। इसका बेस हमें जो है चेंज करना पड़ेगा, तभी जो है ये जो है हो पाएगा दोस्तों। तो ये इसका जो है बेस है, तो इसी को आज हम चेंज करेंगे। तो ये जो है इसका मदरबोर्ड है, पहले तो हम इसको इसके अंदर फिट करेंगे, उसके बाद जो है आगे का प्रोसेस हम कंटिन्यू करेंगे। तो इसके लिए जो है सबसे पहले हमें जो रिक्वायरमेंट रहेगी वो देखना पड़ेगा। तो हम इसकी स्क्रीन लगाएंगे। पहले तो हम इसका बेस जो है वो ट्राई कर लेते हैं। ये इसके स्क्रूज हैं, हम यही ट्राई करते हैं क्योंकि मेन तो इसका बेस रहेगा, बेस टाइट हो जाएगा तो सारा काम सही हो जाएगा। तो हमने जो है बेस के ऊपर एक ही स्क्रू यूज़ किया है। ये इसका चार्जिंग सॉकेट हमने यहाँ इंस्टॉल कर दिया है। चार्जिंग सॉकेट लगाने के बाद
और लगेगा अभी एक स्क्रू, वो भी हम लगा देते हैं। ये हमने इसका जो है अभी बेस जो है पैनल कस किया है। इसके बाद जो है ये इसकी वाईफाई कार्ड की केबल रहेगी, जो हम ऐसे इसके अंदर इंस्टॉल करके लगा देंगे, तो भी कोई दिक्कत परेशानी ना हो। इसके अलावा जो है यहाँ पे एक इसका चार्जिंग जैक रहेगा, ये वाला कुछ इस तरह से रहेगा। ये वाला आपका बैटरी का पोर्शन रहेगा और ये सेटिंग जो है इसको बोर्ड के अंदर लग जाएगी। हम जो है इसको यहाँ पे लगा देते हैं। इसका चार्जिंग सॉकेट भी अटैच कर दिया है इसको, और ये जो हमारा कनेक्शन है यहाँ से नीचे हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे जो है इसका डिवाइडर का कनेक्शन रहेगा, ये भी हम जो है इसमें इंसर्ट कर देते हैं। यहाँ पे आएगा। अभी हम डिस्कशन कर रहे थे कि हमने जो है डेल वोस्त्रो का लैपटॉप ओपन किया था जिसके लॉक्स जो है बिल्कुल टूट गए थे। तो अभी जो है मैंने नया बेस जो है मार्केट से मंगवाया था, तो इस पर जो है हमने इसका बोर्ड जो है वो फिट कर रहे हैं। तो जैसे अभी जो है हम इसके बोर्ड को जो है फिट कर लेते हैं, तो फिट करने के लिए इस पर जो है स्क्रूज रहते हैं जो कि हमें फिट करने होते हैं। और उसके बाद जैसे ही हम इसको टाइट कर देंगे तो उसके बाद इसका ये चार्जिंग स्लॉट का रहता है जो बैटरी से कनेक्टेड रहता है बोर्ड, उसको टाइट कर देंगे। इसके अलावा इसका जो बेजल है, बेजल को आप जो है यहाँ से जो है इसके स्क्रूज रहते हैं जिनको हम टाइट कर देंगे, जिससे ये बेजल जो है प्रॉपरली इसका जो है हिंजेस जो है टाइट हो जाएंगे। और कई बार क्या होता है अगर आपकी हिंजेस अगर हार्ड हो गई हो तो आप जो है यहाँ पे ओपन करके इनको थोड़ा सा जो है लूज कर सकते हैं। यहाँ से ये वाला पैनल आपका ओपन हो जाता है, तो इसमें जो है आप लूज करके इसमें जो है ऑयलिंग वगैरह कर सकते हो नॉर्मली। तो उससे क्या है जो आपका एक लैपटॉप है वो स्मूथ हो जाएगा, ताकि बार बार का जो ये टूटने का प्रॉब्लम है, जो लैपटॉप के ये हिस्से जो है ब्रेक हो जाते हैं, वो प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। तो अभी मैंने इसका बोर्ड जो है टाइट कर दिया है और पावर के सॉकेट्स भी मैंने लगा दिए हैं। ये इसका BGA का कनेक्टर रहता है यहाँ पे, ये इसका पावर का सॉकेट है। ये आपका जो है मैंने आपको बताया था ये बैटरी से कनेक्टेड है, मदरबोर्ड को यहाँ से बैटरी से पावर मिलता है। बाकी ये CMOS सेल है, स्पीकर्स हैं, और यहाँ से ये कनेक्टर जो है ये आपका जो है
सेकंड यूएसबी के लिए है, जैसे यूएसबी 2.0 या यूएसबी 3.0 जो है हो सकता है। तो अभी जो है हमने मदरबोर्ड को जो है एक बार इसमें टाइट कर दिया है, तो अभी जो है हम इसको एक बार जो है ट्राई कर लेते हैं। ये है इसका ऊपर वाला पैनल, तो इसके तो सारे आप लॉक्स देखोगे तो लॉक्स आपको इसके प्रॉपरली सही मिलेंगे। तो अभी हमें सिर्फ इसको फिट करना है। ये इसका पावर का ऑन ऑफ का बटन का है, जो आपका यहाँ से यहाँ पहुँचता है, तो ये सीधा बोर्ड पे जाएगा। ये इसका नीचे टच पैड का है, इस साइड आप देखोगे ये टच पैड का है। तो ये हम जो है अभी मैं इसको इंसर्ट कर देता हूँ। फिटिंग करते टाइम लॉक्स का ध्यान रखिएगा, क्योंकि लॉक्स अगर आप प्रॉपरली सही से नहीं लगाओगे तो प्रॉब्लम आपको आ सकती है। तो लॉक्स का आपको प्रॉपरली ध्यान रखना पड़ेगा। तो अभी जो है हम यहाँ से इस कॉर्नर से शुरू करेंगे, यहाँ से दबाएंगे, इसको धीरे धीरे दबाना है। तो यहाँ से मैंने दबा दिया है, अभी यहाँ से नीचे से इसको दबाएंगे। तो ये हमने जो है इसको जो है बंद कर दिया है। अभी जो है कॉर्नर वगैरह आप पूरे एक बार चेक कर सकते हो सारे के सारे कि प्रॉपरली बंद हुआ है, कहीं कुछ अटका तो नहीं है, तो वो आप एक बार देख सकते हो। कहीं अगर आपको लगता है तो आप दबा सकते हो, यहाँ से बैटरी के पास से भी लूज रहता है, तो जो भी होगा वो दबाने के बाद प्रॉपरली सही हो जाएगा। तो अभी जो है हम इसका जो है ओपन कर रहे हैं। अभी जो है मैं इसका मदरबोर्ड का जंपर लगा देता हूँ। ये जो है इसका पावर का ऑन ऑफ का केबल है। इसको लगा देंगे। सेकंड जो है ये इसका टच पैड का केबल है। इसको आप इंसर्ट करेंगे और थोड़ा सा दबा देंगे। ठीक है दोस्तों, अभी जो है हम जो है यहाँ पे जो है 3 स्क्रूज रहते हैं, तो वो स्क्रूज हम टाइट कर देंगे इसके अंदर। और स्क्रू लगाने तो दोस्तों जैसे कि हमने जो है इसके स्क्रूज जो है टाइट कर दिए थे, अभी हम जो है इसका कीबोर्ड लगाएंगे। और कीबोर्ड लगाने के लिए यहाँ पे आप देखोगे अप साइज लिखा रहता है, यूपी अप, तो अप साइज आपका हमेशा ऊपर रहता है। और इसको लगाने के लिए आपको जो है इसको आप इंसर्ट करते हैं, और यहाँ पे इसके लॉक्स के साथ ये पिंस सी होती हैं छोटी छोटी, तो ये पिंस जो है मैच कर जाती हैं। जब आपकी पिंस प्रॉपर्ली इंसर्ट हो जाती हैं तो ये ऑटोमेटिकली इंसर्ट होके अटैच हो जाती हैं। देखिए अभी जो है मैंने जो है इंसर्ट कर दिया है, और इसको जो है फिर हम धीरे से बंद कर देंगे। बंद करने के बाद जो है इसको हम एज इट इज़ जो है इसके अंदर लगाएंगे और इसको धीरे से चारों तरफ से दबा देंगे। तो दबाने के बाद आपका कीबोर्ड इसके अंदर लग जाएगा। अब यहाँ तक हमारा काम जो है कंप्लीट हो चुका है। आप कीबोर्ड एक बार चेक भी कर सकते हैं कि प्रॉपरली फिट हुआ है, कहीं से थोड़ा उबड़ खाबड़ तो नहीं है। उसके बाद आप इसको बंद करेंगे, और बंद करने के बाद अब हम इसके बैक पोर्शन के ऊपर काम करेंगे। बैक पोर्शन में इसका जो है डिवाइसेस रहेंगी। एक तो फर्स्ट इसका डीवीडी राइटर रहेगा, तो डीवीडी राइटर हम जो है इसका इंसर्ट करेंगे। देखिए डीवीडी राइटर मैंने लगा दिया है। सेकंड जो है हम इसका जो है रैम लगा देते हैं दोस्तों। रैम लगाने के बाद जो है हम इसका हार्ड ड्राइव लगा देते हैं। हार्ड ड्राइव आपका जो है लगाने के लिए आपकी जो बैक पोर्शन यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है इसको आप हल्का सा ऊपर उठा के इंसर्ट करेंगे, हार्ड डिस्क आपका लग जाएगा आपका। उसके बाद थर्ड वन रहता है वाईफाई कार्ड, तो वाईफाई कार्ड आप इसमें लगाओगे। उसके बाद आपको इसका स्क्रू भी लगाना पड़ेगा। हार्ड डिस्क में भी एक स्क्रू रहता है और वाईफाई कार्ड में भी स्क्रू रहता है। तो जैसे ही
आपका जो है स्क्रू आप इसमें टाइट कर दोगे तो इसमें देखिए आपके जो है आप देखोगे वायरलेस फैन की आपको जो है 2 रहती हैं डिटेल्स। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे ब्लैक है और एक वाइट है, तो ब्लैक आपका नेगेटिव है और वाइट जो है पॉजिटिव रहेगा। तो ब्लैक वाली वायर आपको ब्लैक के अंदर इसके लॉक के अंदर पुश कर देनी है। और जो है वाइट वाली जो है वो इसके बिल्कुल ऑपोजिट नीचे आ जाएगी। अगर आपको लगाने में दिक्कत हो तो आप छोटी और बड़ी को भी पहले, जैसे छोटी आप पहले लगा सकते हैं और बड़ी आप उसके ऊपर से इंसर्ट कर सकते हैं। बस छोटा लगा दिया, उसके बाद आप बड़ा लगा सकते हैं। उसके बाद इसको आप सेट कर दीजिए ताकि जो है ये हिले डुले नहीं। तो अभी हमारा जो है एक स्क्रू बाकी है हार्ड डिस्क वाला, वो भी हम इसमें लगा देते हैं। तो दोस्तों अभी जो है हम इसको लैपटॉप को बंद नहीं करेंगे क्योंकि हमें इसको एक बार चेक करना पड़ेगा कि इसमें जो है ऑन भी हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हम इसकी जो है अभी बैटरी लगा देंगे। तो बैटरी भी मैंने इसका लगा दिया है। हाँ, कोशिश करिएगा कि नीचे आपके कुछ मेटल का कुछ ना हो ताकि ये शॉर्ट वगैरह ना हो। नॉर्मली आप इसको आप रखेंगे और ऑन करके एक बार देख लेंगे कि अगर बैटरी चार्ज होगी तो यह ऑन भी हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा लैपटॉप जो है वो ऑन हो गया है। अभी जो है हमें इसके जो है नॉर्मली स्क्रूज जो हैं वही टाइट करने हैं और कुछ नहीं करना है। तो अभी मैं इसको जो है शट डाउन कर देता हूँ। तो मैंने इसको शट डाउन कर दिया है। मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस जो हैं वो डालता रहता हूँ। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और वीडियोस के साथ बने रहें दोस्तों। अभी जो है स्क्रू लगाने के लिए आपके 2 स्क्रू यहाँ पे बैटरी में रहेंगे। यहाँ पे आप जो है ये स्क्रू टाइट कर देंगे। उसके बाद आप जो है सारे स्क्रू इसमें डाल सकते हैं और टाइट कर देंगे। तो जैसे ही स्क्रू टाइट हो जाएंगे तो लैपटॉप ऑटोमेटिकली प्रॉपर्ली कस जाएगा, जिससे कि आपको फिर दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे भी आपके जो स्पीकर्स के पास जो है स्क्रूज रहते हैं वो भी आपको लगाने हैं। इसमें एक चीज का बेनिफिट है कि इसमें सारे स्क्रू सेम है। आपके कुछ स्क्रू जो हैं वो अलग अलग साइज के होंगे, बाकी सारे के सारे स्क्रूज जो हैं वो सेम रहेंगे। तो आपको इतना याद नहीं रखना है कि कौन सा स्क्रू कहाँ पे लगेगा। और बाकी कुछ आप डिपेंड करके अपने लैपटॉप के अकॉर्डिंग भी रख सकते हो, क्योंकि कुछ लैपटॉप जो है अलग अलग लैपटॉप के अलग अलग मॉडल्स होते हैं जिसमें जो है अलग अलग स्क्रूज रहते हैं। तो ये तो डेल का वोस्त्रो का लैपटॉप था, डेल वोस्त्रो 3546 मॉडल था। तो ये इसका DVD राइटर का कोड लगा देता हूँ मैं यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, तो अभी जो है मैंने इसके स्क्रू लगा दिए हैं। बैटरी मैंने इसका लगा दिया है। बैटरी मैंने इसका लगा दिया है और अभी जो है हम इसको बंद कर देंगे। यहाँ से इसका एक स्क्रू रहता है यहाँ पे, वो भी हम इसमें लगा देंगे। तो लीजिए आपका लैपटॉप रेडी है। अभी आप प्रॉपर्ली एक बार कॉर्नर से देख सकते हैं कि प्रॉपर्ली ये टाइट हुआ है, टच वगैरह सही से है। तो प्रॉपर्ली टाइट हो गया है। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। और आई होप आपको जो है अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो आप जो है मेरे साथ कमेंट सेक्शन में भी बात कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।